से अपना वादा रहा, हम मिलेंगे हर एक मोड़ पे। आज से अपना वादा रहा, ओ मितवा। कैसे आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो गाइस, आज मैं जा रही हूँ अदरक का कैंडी बनाने। तो मैं अदरक लाई थी बाज़ार से ख़रीद के। 100 ग्राम तक अदरक है ये। मैं इसको अच्छे से पानी में धो ले रही हूँ ताकि इसका कचरा सब निकल जाए। पानी में धोने के बाद इसको मैं थोड़ा सा इधर आग में भूजूंगी। तो मैंने इसके ऊपर एक जाली रख दिया है और अदरक को अच्छे से भून लूँगी। ये अदरक बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अदरक की कैंडी कितनी भी पुरानी से पुरानी खांसी हो उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहता है। और अभी सर्दियों का मौसम आ रहा है तो उसके लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो मैं अभी अदरक को भून लेती हूँ। देख सकते हैं अदरक कितने अच्छे से भून के तैयार हो गया। मैं इसको पानी में धो लूँगी ताकि इसका जो कालापन है, जो जला हुआ भाग है ऊपर से, वो निकल जाए। मैं इसको पानी में धो लेती हूँ। इसको अच्छे से ठंडे पानी में धो लिया है और क्या बोलते हैं, मैं इसको चम्मच से ऐसे इसके छिलके निकालूंगी। और देख सकते हैं कितना आसानी से इसके छिलके ऐसे चम्मच से निकल जाते हैं। तो गाइस, आप देख सकते हैं अदरक को मैंने अच्छे से छील लिया है। इसके जो जले हुए छिलके थे मैंने अच्छे से निकाल दिया है। अब मैं इसका अच्छे से पेस्ट बना लूँगी। तो गाइस, मैंने अदरक को अच्छे से देखो छोटे छोटे टुकड़े में काट दिया है। अभी मैं इसको मिक्सर में पीस लूँगी। इसमें डालूँगी थोड़ी सी 2-3 इलायची, लौंग, काली मिर्च और थोड़ा सा अजवाइन। ये भी हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छा, बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये भी मतलब सर्दियों में बहुत ही अच्छा होता है। खांसी के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है, तो ये ज़रूर डालें। उसके बाद इसका एकदम स्मूथ पेस्ट बना लें। अदरक का पेस्ट मैंने कढ़ाई में गरम करने के लिए रख दिया है। आप देख सकते हैं इसको अच्छे से भून लेने का। गाइस, अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा देसी गुड़। ये गांव का गुड़ है और गुड़ भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। गुड़ भी गर्म करता है, तो सर्दी खांसी में गुड़ बहुत फ़ायदेमंद होता है। बहुत ही अच्छा, बहुत ही हेल्दी अदरक की कैंडी बनकर रेडी होगा गाइस। बच्चे, बूढ़े, जवान सभी खा सकते हैं इसको। इसमें काला नमक डालें थोड़ा सा। आप देख सकते हैं मैंने मतलब थोड़ा सा ही डाला है इसमें काला नमक। उसके बाद गाइस थोड़ा सा इसमें घी डालें, देसी घी। तो गाइस, देख रहे हो आप कितने अच्छे से ये पूरा मिल गया है गुड़ और अदरक का पेस्ट।
बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है गाइस। काश मैं आप लोग को सुना सकती। सच्ची में बहुत अच्छी खुशबू आ रही ना। तो गाइस आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये ऐसे मतलब पेस्ट ऐसा गोलिया रहा है। तो इसका भी मैं छोटी छोटी लोई बनाऊंगी, छोटी छोटी गोली बनाऊंगी, तो आपको दिखाती हूँ मैं। तो गाइस मैं इसको ठंडा होने के लिए एक बर्तन में निकाल ली हूँ अदरक को, और इसकी छोटी छोटी गोली बनाऊंगी। गोली आप अपने हिसाब से बनाएं, छोटा है या बड़ा, बड़ों के लिए बड़ा, छोटे बच्चे के लिए थोड़ा सा छोटा बनाएं। तो गाइस आप देख सकते हैं मेरा कैंडी जो है बन के तैयार हो गया। कैंडी मेरा थोड़ा गिल्ला हो गया, ज़्यादा कड़क नहीं हुआ, तो इसलिए ज़्यादा गोला नहीं बना। तो आप ऐसे छोटे छोटे गोला बना के रख दें और एक गोला चूसते रहे दिन भर। जिसको भी खांसी आती है उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है, और जिसको खांसी नहीं भी आ रही तो सर्दियों में आप इसको खा सकते हैं। तो ये भी आपके शरीर के लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो टाटा बाय बाय। अगर आज का ये मेरा अदरक वाली कैंडी अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट मत करना। टाटा बाय बाय।